डी की वैल्यू निकालेंगे। वो डी क्या होगा आपका b² माइनस 4ac के इक्वल होगा। तो यहाँ से अगर आपके पास डी की वैल्यू इक्वल टू 0 आती है तो यहाँ से आपके 2 रियल रूट होंगे और वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। अगर आपके पास डी की वैल्यू ग्रेटर देन 0 आती है तो आपके रियल रूट होंगे और डिफरेंट होंगे। अगर आपके पास डी की वैल्यू लेस देन 0 आती है तो आपके रूट नॉट रियल होंगे।